बैद्यनाथ शीतोपलादी चूर्ण खांसी का अचूक इलाज। आप बलगमी या सूखी खांसी होने पर बैद्यनाथ शीतोपलादी चूर्ण का 5 ग्राम मात्रा में शहद के साथ प्रयोग करें, अवश्य लाभ होगा। शीतोपलादी चूर्ण आपको उपलब्ध नहीं है तो आप हमारे मोबाइल नंबर 9719592618 पर संपर्क करके मंगा भी सकते हैं। आप खांसी की शिकायत होने पर इसका प्रयोग करें और शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास करने के लिए भी शीतोपलादी चूर्ण का प्रयोग किया जाता है।